हेलो जी, मेरा नाम अहमद है और आज पे एक ब्लॉग बनाने हैं। बेसिकली मैंने कुछ दिनों से ब्लॉग नहीं बनाया, तो कहीं बाहर जाना भी हो रहा नहीं था। आजकल कोरोना वायरस आया हुआ है, तो मैंने सोचा घर में ही है तो एक गेमिंग ब्लॉग ही बनाया जाए। तो आज के ब्लॉग में हम पबजी खेलेंगे, इसमें हमारी कोशिश होगी कि हम चिकन डिनर करें। तो चलिए शुरू करते हैं फिर। तो जी टीममेट्स के साथ मैंने सोलो में लगाई क्योंकि टीममेट्स के साथ मैं खेलना नहीं चाहता और कभी मैं टीममेट्स के साथ उतरता भी नहीं हूँ। सोलो में ही खेलने हैं, पहले चिकन डिनर करते हैं। हमारी कोशिश तो ये होगी कि चिकन डिनर करें, अगर ना हुआ तो फिर भी सही है, रोज़ रोज़ हो सकते हैं। आवाम तो वैसे भी आएगी, तो लेट्स फेस इट। उसको पीछे पता ही नहीं था। बॉट तो नहीं था क्योंकि ये जो ड्रेस है ये उसमें मिलती है स्पिन में। वहाँ पे बंदे हैं। ये स्मोक तो इसने नहीं की। ये जयांत, आप भी गए। ओ फ्लिप होने वाली थी। कितना ही मजा आ जाता अगर फ्लिप होती। ये क्या, कंट्रोल ही नहीं हो रही। क्या फजूल है। नैस की ब्रेक लगती है, नैस कंट्रोल होती है ना, ये सही राइट लेफ्ट जाती है। ओह प्लेन प्लेयर ड्रॉप तो नहीं है। प्लेयर ड्रॉप तो नहीं होगा, ड्रॉप ही होगा। चलो फिर ड्रॉप में ही जाते हैं। तो सामने ड्रॉप कब फेंकेगा? नहीं तो नहीं फेंका होगा। चलो इसी के पीछे जाते हैं, ड्रॉप पे चले जाएंगे। वो हो गया ड्रॉप। बॉट आप जिंदा रहो दही। दूसरा ड्रॉप, अभी एक ड्रॉप खत्म नहीं हुआ, दूसरा भी आ गया। ऑफ प्लेयर पता नहीं, लग करीब रही है। ट्राई करेंगे उधर जाने के लिए, लेकिन ये फजूल सी बाइक है ना, दूसरी गाड़ी कोई मिल भी नहीं रही। 12 seconds later. कंट्रोल ही नहीं हो रही बिल्कुल।
बाइक पर अमन आ गई। 3 hours later. यार बंदे कहाँ हैं? बंदे हैं ही नहीं यहाँ पे। ओ, ड्रॉप आया। इसके करीब जाके कैंप करेंगे, बंदे आएंगे तब। हाँ ये हो रहा तो बहुत ही दूर है। One eternity later. ओ गाड़ी गई यार। आप भी गए जी। वो हमारा ड्रॉप था। ओ फिर से बंदे उधर। इसके पास स्नाइपर है कि नहीं? कार 98 है। मैंने उस पे एम पर और मार दिए। Oh no! हेलमेट फुल डैमेज है उसकी। Five hours later. जनरल 9 आप भी गए जी। क्या ही लूट है। नहीं है, ड्रॉप सेफ नहीं है। वो बंदा बैठा हुआ है। ये सारे इस वक्त कैंपर हैं, तो हमारे लिए भले यही है कि हम यहाँ से भाग जाएं, वरना अगला नंबर हमारा है। Run. क्या लूट है इसके पास।
ये बंदा बैठा हुआ है। Wait a minute! Who are you? Who are you? ओए इसी ने किसी और ने मार लिया। तीन बंदे रह गए। 5 hours later. वो रहा एक बंदा। Nope. Nope. कैसे नहीं लग रही? Nope. Headshot. ये भी क्या? अब तरफ दो बंदे बचे। 75 years later. ओह शिट, मेरी लोकेशन मार्क हो गई है। Three hours later. हम फिर से जोन में। आज हम पे अल्लाह करम है। One eternity later. Hey, what happened? एक बंदा रह गया। 12 seconds later. और खत्म हो गई। ओ क्या बात है। तो जी बस यहाँ पे वीडियो ख़त्म करते हैं, और मैं आगे भी वीडियोस बनाऊंगा, लेकिन अगर एक शर्त है, अगर मेरी वीडियो की व्यूज़ 100 तक चले गए, अभी कम कम शुरू किए तो 100 तक अगर व्यूज़ मेरे चले गए तो मैं पबजी की एक और वीडियो बनाऊंगा। और इसी हफ्ते एक और मल्टीप्लेयर गेम भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आए, हेलो हम खेलेंगे, तो मल्टीप्लेयर वो भी आए। अगर वो आ गई तो उसमें कोशिश तो कर रहे हैं, क्योंकि अभी मेरा कंप्यूटर इतना सेट नहीं है, वो भी हो जाएगा। और अभी के लिए चलते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।